आज हम जड़ी बूटियों से बना एक असरदार घरेलू नुस्खा देखेंगे जिसका नाम कसंतक चूर्ण है। यह उपाय बच्चों में खांसी और सर्दी के इलाज में बहुत प्रभावी है। यह उपाय 2 से 5 वर्ष की आयु के बच्चों को दिया जा सकता है। आइए देखें इस मिश्रण को बनाने में प्रयुक्त सामग्री। आंवला में प्राकृतिक एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन सी की उच्च सांद्रता होती है। आंवला में एक मजबूत एजेंट होता है जो ऊतकों को पोषण देकर प्रतिकार शक्ति मजबूत करता है और धीरे धीरे विषाक्त पदार्थों को भी हटा देता है। हरित की या हरड़ एक आयुर्वेदिक जड़ी बूटी है। हरित की को दवाइयों का राजा के रूप में भी जाना जाता है और यह उल्लेखनीय स्वास्थ्य लाभ प्रदान करता है, जैसे यह बालों को झड़ने से रोकता है, कब्ज में सहायक है, खांसी और सर्दी आदि से बचाता है। हरित की को सभी प्रकार की श्वसन समस्याओं के लिए अंतिम उपाय माना जाता है। बेहड़ा को संस्कृत में बिबितकी भी कहा जाता है, जिसका अर्थ है जो बीमारियों से दूर रखता है। बेहड़ा अपने रोगाणुरोधी और एंटी एलर्जी गुणों के कारण खांसी और सर्दी के लक्षणों से राहत दिलाने में फायदेमंद। सुंठी या सूखी अदरक ये दुनिया भर में इस्तेमाल किए जाने वाला एक आम मसाला है। सुंठी का उपयोग एंटीऑक्सीडेंट के रूप में किया जाता है। इसका उपयोग खांसी, जीवाणु संक्रमण, पेट संबंधी विकार और सिर दर्द के इलाज के लिए भी किया जा सकता है। पिपली लंबी काली मिर्च का संस्कृत नाम है। पिपली खांसी और सर्दी को नियंत्रित करने में एक प्रभावी जड़ी बूटी है। पिपली खांसी को नियंत्रित करती है, बलगम को बाहर निकालती है, वायु मार्ग को साफ करती है, जिससे रोगी को खुलकर सांस लेने की सुविधा मिलती है। इसका उपयोग अस्थमा, ब्रोंकाइटिस और खांसी सहित फेफड़ों की समस्याओं के लिए भी किया जा सकता है। काली मिर्च पाउडर किसी भी व्यंजन में तीखापन जोड़ने के लिए एक सामान्य मसाला सामग्री के रूप में उपयोग किया जाता है। यह शरीर में एक शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट के रूप में भी कार्य करता है। दस्त के इलाज के लिए काली मिर्च को प्राथमिकता नहीं दी जाती। यह सर्दी के लिए एक उत्कृष्ट प्राकृतिक उपचार है। कसंतक चूर्ण तैयार करने के लिए आवश्यक माप है 10 ग्राम या 2 चम्मच आंवला पाउडर, 10 ग्राम या 2 चम्मच हरित की पाउडर, 10 ग्राम या 2 चम्मच बेहड़ा पाउडर, 10 ग्राम या 2 चम्मच सुंठी पाउडर, 10 ग्राम या 2 चम्मच पिपली पाउडर, 10 ग्राम या 2 चम्मच काली मिर्च पाउडर। सभी 6 पाउडर को अच्छे से मिला ले और किसी कांच के बोतल में भरकर रख ले। इस संग्रहित मिश्रण की 2 ग्राम मात्रा ले और इसमें 5 ml या 1 चम्मच शहद के साथ मिलाएं। इन 6 सामग्रियों को मिलाकर गाढ़ा पेस्ट बना ले। मिश्रण इस तरह दिखना चाहिए। इस मिश्रण को सामान्य तापमान पर 12 घंटे तक रखा जा सकता है। कसंतक चूर्ण बच्चों को दिन में 2 बार दिया जा सकता है।